हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जितेंद्र कुमार जितेंद्र गोट फार्म से। आज फिर से आपके लिए एक बड़ों बकरों का लोट लेकर आया हूं, जिसमें 4 बकरे तो 100 प्लस है और 2 बकरे जो हैं वो 70 केजी के आसपास है। मतलब इनका एवरेज जो वज़न आएगा 90 से 95 केजी एवरेज वज़न आएगा। तो चलो दोस्तों, अपन बकरे की बात करते हैं। बात करने से पहले मैं ये कहना चाहूँगा, जो भाई अपने यूट्यूब चैनल पर नया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब के बाजू में बेल आइकन है, बेल आइकन पे क्लिक करें। इससे होगा ये, जब भी नई वीडियो पोस्ट होगी उसकी नोटिफिकेशन जानकारी आपको मिल जाएगी। ये 6 बकरे हैं और ये 4 सेल के लिए हैं। ये सभी बकरे कलरफुल बकरे हैं और इनकी हाइट भी अच्छी है, देख लीजिए आप। एक नंबर क्वालिटी के शिरोई बकरे हैं। इनकी कलर, शाइनिंग सब आप देख लीजिए, कोई भी इनमें नुक्स नहीं है। कान, सींग सभी इस पर देख लीजिए आप। भारी हैवी लेंथ के बकरे हैं ये 2 है इसमें। ये 70 केजी के समथिंग 2 बकरे आएंगे, 70-75 केजी आएंगे 2 बकरे। बाकी 4 बकरे जो हैं इसमें 100 प्लस के हैं। ये बकरा देख लीजिए, ये भी 100 प्लस है। ये एक अंडू वोक है इसमें, ये भी 100 प्लस है। एक बार मैं अपना फार्म का लोकेशन आपको सेंड कर देता हूँ। अपना फार्म राजस्थान में अजमेर ज़िले में है। अजमेर ज़िले के रेलवे स्टेशन से 8 किलोमीटर दूरी माकड़वाली विलेज के अंदर अपना फार्म है। तो जो भी भाई इंटरेस्टेड हो तो स्क्रीन पर जितेंद्र भाई का नंबर फ्लैश हो रहा है, तो आप कांटेक्ट कर सकते हो और ये बकरे मंगा सकते हो। ये अभी 4 सेल नहीं हुए हैं, ये 4 सेल के लिए डाले हुए हैं। तो जो भी इंटरेस्टेड हो कॉल कर सकता है। इनका जो रेट है वो आपको फ़ोन पे बता दिया जाएगा। और अभी जो इनका प्राइस है, हम 3 लाख रुपए इनका मांग रहे हैं। 3 लाख रुपये हमारा डिमांड है इनका, और इसमें कमती बत्ती हो जाएगा। 3 लाख रुपए भी अपना डिमांड है। तो आप देख लीजिए, जो भी भाई इंटरेस्टेड हो तो कॉल करें। जो भाई इंटरेस्टेड हो वही कॉल करें, और प्लीज़ पीएम में कॉल करें। सभी बकरे कलरफुल है, देख लीजिए आप। एक नंबर क्वालिटी के अंदर बकरे हैं ये। ओके, धन्यवाद।